आवाज़ जो है बहुत ही ज़्यादा आ रही है। तो हम आपको इस चैन की आवाज़ इस तरीके से दिखा रहे हैं, इसमें ऐसे आवाज़ नहीं आ रही है। और हम स्टार्ट करके अगर गियर लगाते हैं तब इसकी आवाज़ देखिए, हम दिखा रहे हैं आपको कि इसकी आवाज़ कैसे आती है। तो इसमें आवाज़ दोस्तों इस तरीके से आ रही है, और इसकी आवाज़ कैसे सही करेंगे ये आपको हम आगे इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। आप वीडियो में बने रहिए अंत तक, हम आपको दिखाते हैं कि इसको हम कैसे सही करेंगे। इस पॉकेट पूरी तरह से सही है, इस पॉकेट में कोई दिक्कत नहीं है। और ना ही हम इसकी चैन पहले चेक कर लेते हैं कि कहीं कोई चैन में गुड़िया कटी हुई तो नहीं है। कभी कभी ऐसा भी होता है। और इसका चैन लॉक भी ठीक है, चैन लॉक में दिक्कत नहीं है। और ऐसी दिक्कत कहीं से दोस्तों आ नहीं रही है। और मेन दिक्कत कहाँ से है ये आपको हम दिखाने जा रहे हैं, जो कि इस चैन कवर में है। ये देख पा रहे होंगे, ये चैन कवर में है। ये क्या होता है दोस्तों कि ये पत्ती यहाँ से ये किसी कारण बस ये पत्ती जो है इसकी ख़राब हो गई है, टूट गई है। तो यही चैन में मतलब पूरी तरह से ये टच कर रहा था, इससे इसकी आवाज़ जो है बहुत ज़्यादा गड़बड़ आ रही थी। कहाँ भैया? ये पत्ती है, पत्ती को दोस्तों जो ये टूटी हुई है इसको हम कर लिए हैं बाहर, और बाइक को करने जा रहे हैं स्टार्ट। और आपको आवाज़ दिखाते हैं कि आवाज़ किस तरीके से इसमें हो गई है। अब जो है चैन बिल्कुल ही नहीं लग रहा है, जो बराबर इसमें खटखटाहट की आवाज़ आ रही थी वो अब नहीं आएगा। तो दोस्तों